अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ चिकन वाइट कोरमा की रेसिपी। सोनिया तौहीद मेरी एक बहुत प्यारी व्यूअर हैं, सब्सक्राइबर हैं। उन्होंने बहुत अरसे से फरमाइश की हुई थी, बस मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था, तो आज मैं उनकी फरमाइश पे ये रेसिपी जो है आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। इसके लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए उसमें मेरे पास 1 किलो चिकन है। ये वाइट मीट है और इसका मैंने कोरमा कट करवा लिया था। साथ ही हमारे पास इसका हाफ, चिकन का हाफ यानी कि आधा लीटर हमारे पास पानी है, और चिकन का हाफ यानी कि आधा किलो मेरे पास दही है। दही जो है वो मेरे पास होममेड है, मीठा दही है, तो इसलिए मैं ये आधा किलो ले रही हूँ। लेकिन अगर आपको लगता है कि दही खट्टा है या थोड़ा सा स्टेल है, पुराना है, तो आप इससे भी हाफ यानी कि 1 पाव दही लेंगी। अगर आपने खट्टा दही ले लिया तो फिर आपका जो सालन है वो ख़राब हो जाएगा। 2 अदद मेरे पास प्याज है, इनको मैंने थिनली स्लाइस कर लिया। 100 ग्राम्स मेरे पास बादाम है, मैंने इनको छिलकों के समेत लिया। आपकी मर्ज़ी है, आप इनको जो है पानी में भिगो के इसका छिलका उतार लें या पानी में बॉईल करके इसका छिलका उतार लें, वो आपकी मर्ज़ी है। थोड़ा सा हमें दूध चाहिए इसका पेस्ट बनाने के लिए। यहाँ मेरे पास नेस्ले की मिल्क पैक क्रीम है, ये 200 ml है। इसमें से 150 ml या इसमें से हमारे पास 3/4 ये जो पैकेट है ये पूरा चला जाएगा। साथ ही जो स्पाइसेस हैं वो कुछ ज़्यादा नहीं है। उसमें जो साबुत गरम मसाला है उसमें बस 2 अदद छोटी इलायची है, 4 अदद लौंग और 2 छोटी छोटी स्टिक्स दालचीनी की हैं। 2 अदद हरी मिर्चें हैं, ये भी बीच में नहीं जाएंगी, गार्निशिंग के लिए मैंने रखी है। 1 टीस्पून नमक है, 1 टीस्पून सफ़ेद मिर्च पाउडर है और 1 टेबलस्पून भर के धनिया पाउडर है। साथ हमें आधा कप ऑयल चाहिए। कोरमे की कुकिंग स्टार्ट करने से पहले कुछ 1-2 स्टेप्स हैं, जैसे कि हमने बादाम का पेस्ट बनाना है। आपकी मर्जी है, आप इसको चॉपर में या ब्लेंडर में भी थोड़ा सा दूध डाल के जो है इसका पेस्ट बना सकती हैं, लेकिन इस तरह से जो आपका रिजल्ट है वो बेस्ट आएगा। देखें जी, इसका मैंने पेस्ट बना लिया, बहुत ही हल्का सा मैंने इसमें दूध ऐड किया है। देखें तो हमारा ये जो पहला स्टेप है ये हो गया है। अभी हम इसको साइड पे कर देंगे। दूसरे स्टेप में हम क्या करेंगे कि ये जो हमारे पास दही है और ये जो हमारे पास प्याज है, इसको हम प्याज को फ्राई करेंगे। जिस पैन में हमने कुक करना है कोरमा, उसी में हम इसको फ्राई करेंगे। इसको कलर बिल्कुल नहीं देना, क्योंकि हम वाइट वाला कोरमा बना रहे हैं, हम दूसरा वाला कोरमा नहीं बना रहे। इसको हमने सिर्फ ट्रांसलूसेंट करना है और फिर हमने इसको दही के साथ ब्लेंड कर लेना। ये इसका दूसरा स्टेप है कुकिंग से पहले का। यहाँ मैं इसको प्रेशर कुकर में बना रही हूँ, तो इसी में मैं आधा कप ऑयल डालूंगी और इसी में मैं अपने जो प्याज है वो ट्रांसलूसेंट करूँगी। साथ ही हम इसमें प्याज डाल देंगे, इसको गर्म होने का वेट नहीं करेंगे। ये देखिए जी, ट्रांसलूसेंट हो गए, हल्का सा इनको कलर आ गया। फिर मैं इसको ब्लेंडर में डालूंगी और दही के साथ ब्लेंड करूँगी। प्याज और दही को मैंने ब्लेंड कर लिया। अभी इसी ऑयल में हम लोग जो है ये 4 अदद लौंग, 2 इलायची और 2 दालचीनी डालेंगे। इसको बस हमने कड़कड़ाना है। जैसे ही कड़कड़ाने लगेगी तो हम इसमें 2 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे, जो मैं आपको इंग्रेडिएंट्स में लिखवाना भूल गई थी। तभी हम इसमें लहसुन अदरक डाल देंगे। जैसे ही लहसुन अदरक फ्राई हो जाएगा, इसका कच्चापन ख़त्म हो जाएगा और स्मेल आने लगेगी, तो हम इसमें चिकन डाल देंगे। यहाँ पे चिकन को हम हाई फ्लेम पे कुक करेंगे उस वक्त तक जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए और इसके अंदर जो मॉइस्चर है वो ड्राई ना हो जाए। इसको भूनते भूनते मुझे 10 मिनट हो गए हैं। इस 10 मिनट में इसका जो मॉइस्चर है ये ड्राई हो गया है और इसने ऑयल छोड़ दिया है। मॉइस्चर इसका बिल्कुल ड्राई हो गया और चिकन पे बहुत अच्छा सा कलर आ गया। अभी मैं फ्लेम ऑफ कर रही हूँ, क्योंकि मैंने इसमें दही और प्याज वाला मिक्सचर डालना है, तो ये खतरा होता है कि कहीं ये फट ना जाए। तो अभी फ्लेम ऑफ करके मैंने जो दही और प्याज को ब्लेंड करके रखा था वो मैं इसमें डाल रही हूँ। तो सारा मैंने इसमें डाल दिया। साथ ही जो मैंने आपको 3 स्पाइसेस लिखवाए थे, नमक, सफ़ेद मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर, वो सब मैं इसमें डाल रही हूँ। अभी तक फ्लेम मैंने जो है वो ऑन नहीं किया, फ्लेम ऑफ है। इसको अभी हम स्टर करेंगे ताकि इसमें जो स्पाइसेस हैं वो हल हो जाएं, सारे मिक्स हो जाएं। अभी जो मैंने आपको आधा लीटर पानी लिखवाया था वो मैं इसी ब्लेंडर में डालूंगी, ताकि जो ब्लेंडर के अंदर जो भी कुछ लगा हुआ है दही और प्याज, वो भी सारा इसमें वापस आ जाए। वो सारा मैं इसमें डालूंगी। सारा डाल के मैंने इसको मिक्स कर दिया। अभी हम जो है फ्लेम अपना ऑन करेंगे। फ्लेम हमने ऑन कर दिया है। अभी जो है मैं इसको कवर करूंगी, इस पर लिड रखूंगी और इसको मैं ऑलमोस्ट आधा घंटा छोड़ दूंगी ताकि ये गल जाए बिल्कुल।
ये देखें जी, ऑलमोस्ट 30 मिनट्स इसको दम पे मैंने रखा है, तो चिकन हमारी बिल्कुल टेंडर हो गई है। यहाँ पे मैं जो फ्लेम है इसको टर्न ऑफ करूँगी और जो हमने बादाम का पेस्ट बनाया हुआ था वो हम इसमें ऐड करेंगे। ऐड करके इसको हल्का सा मिक्स करेंगे और साथ ही हम इसमें क्रीम डाल देंगे। मैंने जो आपको नेस्ले की मिल्क पैक क्रीम लिखवाई थी वो हम डाल देंगे इसमें। 3/4 या जो पौना पैकेट है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। बाकी का 50 ml हम बचा लेंगे। डाल के हम इसको मिक्स करेंगे। अब हम इसको 5 मिनट के लिए दम पे रख देंगे और उसके बाद हमारा जो कोरमा है वो रेडी हो जाएगा। ये देखें व्यूअर्स, 5 मिनट हमने इसको दम दे दिया। कोरमा हमारा रेडी है। अभी हम इसको डिश आउट करेंगे। ये देखें व्यूअर्स, ये जो हमारा चिकन वाइट कोरमा है इसका फाइनल लुक है। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।